इसका चैन सेट ना अब ख़राब होने की कगार पे आ चुका है, क्योंकि 12,000 किलोमीटर चल चुकी है। सो हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग, न्यू वीडियो। कैसे आप सब? होप करते हो सब सेफ होंगे, बढ़िया होंगे। सो भाई आज कोई मोटो व्लॉग नहीं है, आज है संडे और आज सोचा यार एक छोटा सा काम कराने जा रहे हैं बाइक में, तो वो भी करा लेंगे और वीडियो भी बनी जाएगी। काफ़ी दिनों से ना यार, काफ़ी टाइम से सब लोग मेरे को कमेंट करके बोल रहे थे कि चैन साउंड आता है नहीं आता, लेकिन अभी 2-3 हफ्ते से मेरी बाइक में चैन साउंड ना आने लगा है। कट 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 की आवाज़ ना बोलने लगी है, तो उसको दिखाने जा रहा हूँ। आज लोकल शॉप पे जा रहा हूँ, मैकेनिक पे, और देखता हूँ कि क्या इशू है, चैन लूज है या कुछ और इशू है, पता नहीं चल रहा मेरे को। क्या समझ नहीं आ रहा कि क्या इशू है क्या नहीं एक्चुअल में। तो सो चलो चलते हैं, यहीं पे जा रहे हैं एक लोकल मैकेनिक की शॉप पे, उसको दिखाते हैं और आपको दिखाता हूँ कि कैसी आवाज़ आ रही है। अगर दिखा पाया तो कोशिश करूँगी कि कोई है नहीं ना साथ में, तो खुद ही बना रहा हूँ, तो चलते हुए पता चलती है वो आवाज़ कट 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 की आवाज़ आ रही है। मैं सिर्फ आवाज़ सुना सकता हूँ आपको, जब चलेगा ना तो एक बार रिकॉर्ड करके दिखा दूंगा, तो मैनेज कर लेना। सो चलो चलते हैं, देखते हैं कि किस तरीके की वजह से आवाज़ आ रही है। अगर कुछ सॉल्यूशन मिलता है तो आपको बताऊंगा, अगर नहीं मिलता है तो फिर सर्विस सेंटर लास्ट ऑप्शन। सो चलो चलते हैं। सो ये खड़ी भाई अपनी बाइक, और लास्ट बारिश में चलने के बाद से ना देखो क्या हालत हो गई भाई, कितनी ज़्यादा गंदी हो गई ना। मतलब आप यकीन नहीं मानो, मेरे को कोई ऐसी बाइक अच्छी नहीं लगती। मेरा मन करा कि आज मैं इसको धो डालूँ या बाहर से वॉश करवा लूँ एक बार। मन करेगा तो बाहर से वॉश करा के आऊँगा, क्योंकि बारिश का मौसम आ रहा जा रहा है ना, तो इस वजह से मन नहीं कर रहा कि बाहर से वॉश करवाऊँ। पैसे भी इतने लेते हैं और अच्छे से वॉश भी नहीं करते हैं। बट इतनी गंदी तो मैं रखता नहीं हूँ, कभी रख नहीं सकता। चलो वॉश करवा ही लूँगा अगर मिलेगा टाइम। तो भाई बहुत ही ज़्यादा तेज़ धूप लग रही है यार। अपनी बाइक को लेके आ चुके हैं सेक्टर 14 गुड़गांव के मार्केट में। ये भाई परवीन टिंकू जो एक बोर्ड लग रहा है ना, वहाँ की शॉप है। और यहाँ से अपनी अभी ये चैन टाइट करके देख रहे हैं, देखते हैं प्रॉब्लम सॉल्व होती है नहीं होती। चलो देखते हैं कि क्या क्या करते हैं लोग इसमें। इसीलिए तुम आए, आगे लानी है कि चला के देंगे भाई। तो भाई बाइक तो मैं लेके आ गया हूँ सर्विस सेंटर नहीं गया था मैं, एक्चुअली मैं गया था तो मैं लोकल शॉप पे ही। तो जो साउंड का इशू था ना, वो तो सॉल्व नहीं हो पाया एक्चुअल में, जेन्युइन सॉल्व नहीं हुआ है। लाइक उन्होंने ऑयलिंग करी है और सिंपल एक क्या कहते हैं, चैन को टाइट कर दिया है अभी तो क्योंकि थोड़ी सी लूज थी ना। तो चैन साउंड का इशू तो सॉल्व नहीं हो पा रहा है। मतलब इतना कट कट के बाद थोड़ी सी ना कम हो गई है। मतलब पहले साउंड थोड़ा ज़्यादा आता था, अब थोड़ा सा ना कम हो गया साउंड। तो उसकी वजह से मतलब थोड़ा सा ये है कि चलो इतने से थोड़ा सा कम सही। बाकी इसका साउंड कैसा, मतलब कैसे ठीक हो पाता है, वो एक बार मैं थोड़ा सा देखना पड़ेगा। नेक्स्ट ऑप्शन है कि मैं किसी और लोकल मैकेनिक, अच्छे मैकेनिक को दिखाऊं कहीं और जाने के बाद, या फिर मैं नेक्स्ट आपको सर्विस सेंटर ले जाना पड़े मेरे को, या फिर मेरे को सर्विस सेंटर लेके जाना पड़े, सर्विस सेंटर पे जाके दिखाऊं कि क्या इसका सोल्यूशन है, अल्टरनेटिव सोल्यूशन क्या है। क्योंकि जो मैकेनिक को मैं दिखा के आया ना, उन्होंने तो एक ही बात बोली है, उन्होंने ये बात बोली है कि भाई इसका चैन सेट ना अब ख़राब होने की कगार पे आ चुका है, क्योंकि 12,000 किलोमीटर चल चुकी है। और ओपन चैन सेट में ना यही दिक्कत है कि डस्ट बस जल्दी जल्दी चिपकती है ना, तो उसकी वजह से ना उसके जो खांचे होते हैं ना, क्या बोलते हैं उनको, स्प्रॉकेट्स वगैरह, वो सब ख़राब होने के लगते हैं, जल्दी ख़राब होते हैं और बाइकों के मुकाबले। तो ये इशू थोड़ा मेरे को लगा है बाइक में कि इसको कैसे सॉल्व किया जाए।
अभी इसका अल्टरनेटिव कोई भी सोल्यूशन मेरे पास नहीं है। बाकी तो एक ही ऑप्शन है कि अभी इसको चेक करवा लेते हैं कहीं और, या ऐसे ही चलाते हैं, क्योंकि अगर अभी चैन सेट चेंज करा दिया ना तो यार अच्छा नहीं लगेगा कि 12,000 किलोमीटर पर ही चैन सेट चेंज करवा लिया। तो मैं सोच रहा हूँ अभी इसको ऐसे ही चलाता हूँ, थोड़ा सा साउंड झेल लेते हैं। अच्छा तो नहीं लगता भाई, लिटरली अच्छा नहीं लगता। चैन में से साउंड आता है, बाइक में से साउंड आता है ना, तो अच्छा नहीं लगता। बट ट्राई करेंगे कि इसको अभी ऐसे चलाएं, या कि कोई और ऑप्शन इसका देखते हैं। तो भाई अभी तो मैं जा रहा हूँ इसको वॉश करवाना है, क्योंकि काफ़ी गंदी लग रही है यार, अब सब्र नहीं हो रहा। मैं सोच रहा हूँ यार बाहर ही वॉश करा लूँ, कि घर पे खुद से बैठो ना वॉश करने, इसका फिर मेरे को कण कण साफ़ करना पड़ेगा। तो चलो इसको वॉश करवाने चल लेते हैं, और कैसी वॉशिंग होती है कैसी नहीं, वो तो यार बाहर वाले तो ऐसे ही करते हैं। बाहर वाले तो ऐसी वॉशिंग करते हैं, मतलब ज़्यादा बढ़िया नहीं करते यार, मतलब मज़ा नहीं आता मेरे को तो सच में। तो पर मेरे को अभी थोड़ा सा ना पानी भरवा दो, ताकि जो मिट्टी है ना इतनी ज़्यादा जम रही है, देखो ये जो मिट्टी जम रही है ना इतनी सारी, ये सब क्लियर हो जाएगी बाहर के प्रेशर के पानी से। फिर बाद में कभी घर में साफ़ कर लेंगे, क्योंकि अभी ड्राई क्लीन करूँगा ना तो सारी मिट्टी से ना स्क्रैच आ जाएंगे। तो बाहर से पानी से वॉश करवा देते हैं, ताकि मिट्टी उट्टी हट जाए, और फिर घर पे जाके पॉलिश कर लेंगे बढ़िया से, तो अपनी पहले जैसे चमक जाएगी बाइक। तो भाई वापस आ चुका हूँ। आज पता नहीं ऐसा क्या हो रहा है कि जिस भी काम के लिए जा रहा हूँ ना वो काम हो ही नहीं पा रहा है यार। मतलब बाइक चैन की सही कर, बाइक की चैन को दिखाने गया था, वो भी मतलब हुआ ना हुआ बराबर ही है। फिर सोचा चलो वॉशिंग करवा लेते हैं, वॉशिंग वाले के पास गया तो वॉशिंग भी नहीं हो पाई। तो यार फाइनली मैं वापस आ चुका हूँ, लेकिन उससे पहले मैंने वीडियो बनाने से पहले ना मैंने अपनी बाइक को भाई घर पे ही धो लिया, क्योंकि मेरे से नहीं रखी जाती भाई ऐसी बाइक। लिटरली मेरे से अपने अंदर से फील नहीं आता कि मैं ऐसी बाइक को लेकर चलाऊं, क्योंकि इतनी अच्छी बाइक लगती है, फिर इतनी गंदी होती है ना। मैं दूसरे की बाइक को देखता हूँ ना तो हमेशा बोलता हूँ यार कितनी गंदी बाइक रखे इस बंदे ने। तो इसलिए मैं अपनी बाइक को बिल्कुल रखता हूँ भाई साफ सुथरा एकदम। तो आते ही मैंने फटाक से पाइप लगाया और फटाक से बाइक को धो डाला है। चलो मैं आपको बाइक दिखाता हूँ, चमक गई है, धुल के खड़ी है एकदम नीचे। सो भाई थोड़ा ना लाइट का इशू है, अंदर है तो गाड़ी खड़ी है ना, पीछे आप देख रहे हो गाड़ी खड़ी है, इस गाड़ी की वजह से ना बाहर की रोशनी आ नहीं पाती अंदर। तो ये देखो भाई अभी पानी भी अभी दिख रहा होगा आपको। तो अभी देखो नीचे से ना एकदम चमका दिया मस्त करके, ये देख रहे हो। पहले जितनी भी मट्टी वट्टी लग रही थी ना, थोड़ा सा चैन को भी वॉश कर दिया, मतलब नॉर्मल वाटर से, और ये अभी ऊपर चढ़ाई थी तो गंदी हो गई उसमें। सो इस तरीके से पूरी बाइक को मैंने घर पे फिर से धो डाला है। पहले भी आपने वीडियो देखी बाइक वॉशिंग की मेरी, वो भी मैं घर में ही धोता हूँ। तो अब देखो कितना मस्त लग रही है ना। अब भाई क्लीन हो चुकी है बढ़िया से, मज़ा आ गया। मतलब मैं घर पे ही, मतलब ऑलमोस्ट ज़्यादातर घर पे ही धोता हूँ। आज सोचा था बाहर धुलवाने की, लेकिन आज बाहर वालों ने धो ही नहीं, तो मैंने कहा चलो अच्छा है मैं अपने आप ही धो लूँगा। तो भाई बाइक की चैन का जो सोल्यूशन है वो अभी तक नहीं मिला है। क्या प्रॉब्लम है एग्जैक्ट में, रन क्या प्रॉब्लम आ रही है, कट कट की जो आवाज़ आ रही है, मेरे को खुद से नहीं पता चल रहा है कि क्या प्रॉब्लम है। अगर आपके पास N160 है और आपके साथ ये इशू कट कट की आवाज़ बीच में आनी शुरू हुई होगी ना, और आपने कोई सोल्यूशन निकाला हो अल्टरनेटिव, तो यार मेरे को कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि आप भी मेरे वीडियो के थ्रू हेल्प ले सकते हो। जो मेरी एग्जिस्टिंग वीडियोस हैं और जो आपने वीडियोस बनाई हैं, जो आपने इन्फॉर्मेशन डाली है यूट्यूब वीडियोस पे, या आपके पास भी N160 आपने कोई सोल्यूशंस निकाला हो, तो उसके लिए भी आप मेरे को यार सजेस्ट कर सकते हैं, हेल्प कर सकते हैं। तो काफ़ी मेरे लिए भी सोल्यूशन हो जाएगा, और अगर उस सोल्यूशन से मेरा काम बनेगा तो उसके लिए भी मैं वीडियो अलग से डाल दूँ, ताकि मेरा भी काम हो जाए, आप लोगों को पता चल जाए, और मैं आपको रिकमेंड भी कर दूँ कि भाई आपने मेरे को सजेशन दिया और उससे मेरी हेल्प हो गई। तो अगर आपके पास भी कोई ऐसी बाइक है पल्सर N160 या N250 की जिसमें चैन इशू आ रहा हो, तो आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी अभी मैं इसका सोल्यूशन ढूंढूंगा जल्द से जल्द, या तो नेक्स्ट सर्विस तक, या फिर कभी मैं बाइक से बजाज के सर्विस सेंटर जाऊँगा, एक बार दिखा के आ जाऊँगा कि क्या इशू है एक्चुअल में। सो अभी तो बाइक को वॉश करा लिया है। इस वीडियो में चैन का सोल्यूशन नहीं मिल पाया, तो आई डोंट नो आपको लाइक करना चाहिए या डिसलाइक करना चाहिए, बट फिर भी वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि जो जेन्युइन था मैंने वो दिखाया। मैंने ये नहीं कहा कि यार चैन का प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। मेरे को तो जो लगा मैंने वो वीडियो में बना दिया है। आई होप आप सभी को पसंद आए, और भाई आपको पता है वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं ऐसे अमेजिंग ब्लॉग्स में, कुछ मोटो ब्लॉग्स में, कुछ अमेजिंग वीडियोज़ में। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, बाय।